क्या आपने ये कभी सोचा है मोर को ही राष्ट्रीय पक्षी बनाया गया? किसी और पक्षी को तो भी बनाया जा सकता था। जानेंगे इस वीडियो में, उससे पहले वीडियो को लाइक कर दे। राष्ट्रीय पक्षी के लिए सारस और ब्राह्मणी जैसे पक्षियों पर विचार किया गया था, लेकिन मोर को ही चुना गया। खूबसूरत और रंग बिरंगे मोर को राष्ट्रीय पक्षी बनाने के पीछे कई वजह मानी जाती है। 1960 में राष्ट्रीय पक्षी के सर्वेक्षण के लिए तमिलनाडु राज्य के उद्गम गांव में एक मीटिंग हुई और इस मीटिंग गाइडलाइन के अनुसार देश के हर हिस्से में पाए जाने वाले पक्षी को राष्ट्रीय पक्षी चुना जाना था। इन सभी बातों पर ध्यान रखते हुए मोर को राष्ट्रीय पक्षी चुना गया और कुछ दिनों बाद 26 जनवरी 1963 को मोर को भारत राष्ट्रीय पक्षी घोषित कर दिया गया।